guys, it's me Mariam and welcome back to my channel. I'm Siddiqui. So today I'm going to show you my kitchen set. तो किचन सेट मैं एंड में दिखाऊंगी. अभी मैं उसकी कुछ चीज़ें दिखा रही हूँ जो उसके बाहर पड़ी हुई हैं. अंदर तो है ही हैं, बाहर भी हैं कुछ. यहाँ पे कुछ डोज़ हैं ऑरेंज कलर की, और यहाँ पे ये ब्लैक कलर की, ग्रीन कलर की, पर्पल कलर की, डार्क पर्पल यानी मैरून समझ लें, वाइट कलर की डो, ऑरेंज कलर की डो, और इसके अंदर एक और वाइट कलर की डो पड़ी हुई है. तो ये वाइट कलर की डो. यहाँ पे कुछ कबाड़ पड़ा हुआ है अंदर, उसको इग्नोर करें. यहाँ पे डोज़ हैं जिससे हम लोग पिज़्ज़ा बना सकते हैं, यानी ग्रीन से हम लोग कैप्सिकम बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं. तो ये डो का बॉक्स हो गया. नेक्स्ट है ये, इसमें मेरे कुछ बर्तन रखे हुए हैं, जैसे कि ये पेन हो गया, ये स्पैचुला हो गया. निकाल नहीं सकती, बड़ी मुश्किल से फिक्स करे मैंने. और जैसे ये मैंने अभी निकाला है किचन सेट, उसकी थैली भी उधर पड़ी हुई है और इधर भी पड़ी हुई है एक. सही है, तो आप लोग देख सकते हैं. ये बर्तनों की बास्केट हो गई. ये दो चीज़ें दिखा दी मैंने आपको. ये कूलर है इसके अंदर. ये कूलर आप कहीं पे भी रख सकते हैं. कूलर हो गया. ये पैन हो गया जिसके अंदर एग है, फ्राई हो रहा है. मेरी मम्मा लाई थी मेरे लिए, जस्ट रिसेंट लाई थी. जब लाई थी ना तो मैं रख चुकी थी ये किचन सेट अपना ऊपर. फिर मैंने अभी निकाला ये, और इसी के साथ मम्मा ये भी लाई थी जो कि अभी तक मैंने खोला नहीं है. ये जग है और एक कप, स्पून और प्लेट. तो ये दोनों को हम साइड पे कर देते हैं. और ये सबसे पुराना बेलन, इसके ऊपर जो स्टिकर चढ़ा हुआ था वो भी उतर चुका है माशाल्लाह से, लेकिन इसका कलर पिंक कलर नहीं उतरा है. तो ये बहुत गंदा हो चुका है, इसको हम हटा देते हैं. और ये देख लेते हैं हम, ये एक और बेलन है. ये थोड़ा अच्छा है, ढंग की हालत में है. अभी ये सब वॉश होंगे. और इसके अंदर मैं आपको दिखाती हूँ क्या है. तो इसके अंदर मैंने कुछ ये रख लिए हैं. ये तो बस इसमें कुछ कंचे वंचे रखे हुए थे. और ये हमारे पास एक एक्स्ट्रा पैन है मेरे किचन सेट का, ऐसी सा. और ये हमारे किचन सेट का लाइसेंस है. लोगों के गार्डन का लाइसेंस होता है, हमारे किचन सेट का लाइसेंस है, ताकि पुलिस हमें बोल ना सके कि हमने ये कहीं से चोरी किया है. अच्छा, तो अब हम आपको दिखाते हैं ये. जैसे कि आप सबको पता है, पाकिस्तान में जो भी खाली बॉक्स मिलता है, फेंकने के बजाय उसमें सामान रख लिया जाता है माशाल्लाह से. तो मैं ये आपको दिखा रही हूँ. तो ये यहाँ पे कोई एक जग है, इसका ढक्कन अंदर पड़ा हुआ होगा कहीं. ये 2 एग्स हैं, और ये क्ले के अंदर मैंने हार्ट्स रखे हुए हैं थोड़े से काट काट के. ये पैन है, मैं आपको दिखाती हूँ. ये पैन है. और यहाँ पे हमारे पास ये प्लेटें रखी हुई हैं, आप लोग देख सकते हैं. प्लेटें कितनी हैं, ये 1 2 3 4 5 6 7 8 पता नहीं कितनी है. और अल्लाह भला करे, कप रखे हुए हैं. ये ऐसी सा जो हम लोग, मैंने ऐसे ही रखा हुआ है. ये पता नहीं लोग रखते होंगे नहीं रखते होंगे, लेकिन मैंने ज़रूर रखा हुआ है ये. इसमें तो यही था. अब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं. नेक्स्ट बहुत खाली सा है. इसमें भी 3 एग्स पड़े हुए हैं और ये पड़ा हुआ है. मैं सोच रही हूँ इसमें हम ये रख देते हैं अपना लाइसेंस अंदर छुपा के, और एक्स्ट्रा पेन भी हम इसमें रख देते हैं. तो इसके अंदर भी बस यही था, इसका भी बंद कर देते हैं. और अब हम चलते हैं अपने किचन सेट की तरफ. 1 2 एंड 3 ये. और यहाँ पे इसकी ये किचन सेट है एक पूरा, और इसके नीचे जो है चिकन पकड़ी है ओवन में, आप लोग देख सकते हैं. और इसकी साइड्स में कोल्ड ड्रिंक्स रखी हुई हैं आप लोगों के लिए, और ऊपर केन रखे हुए हैं जिसमें ग्लूकोज है. और इसकी ये वाली साइड पे ये भी ग्लूकोज ही लग रहा है मुझे, ये सोडा है शायद. और ये डिस्पेंसर है हमारा छोटा सा हेलो किटी वाला. यहाँ पे कुछ स्पून्स हैं, 3 लटके हुए हैं इधर. ये टूट चुका है मेरा, तो आप लोग इसको इग्नोर करें. अभी निकालते हुए मुझसे टूट गया था. और यहाँ पे कुछ बर्तन पड़े हुए धुलने के लिए मेरे, आप लोग देख सकते हैं. ये हमारे पास एक पतीला है. चूल्हा ऑफ हुआ हुआ, ऑन करो, पकने के लिए रखा है.
ये एक फ्राई पैन है जिसके अंदर हम अभी अंडा पकाएंगे, इसको भी ऑन करते हैं। और यहाँ पे 2 कप्स रखे हुए हैं, ऊपर ये लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लोग माचिस वाचिस रख सकते हैं। साइड पे यहाँ पे केचप और सॉल्ट रखा हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये सुपर केचप है, पता नहीं दुनिया में होता भी होगा या नहीं। और ये सॉल्ट है। और बस ये एक छोटा सा मेरा किचन सेट था। तो कैसे लगा आपको मेरा आज का वीडियो? लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। आज के लिए बस इतना ही। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।